The children of today will make the India of tomorrow. The way we bring them up will determine the future of our country. Manners are the sensitive awareness of the feelings of others. If you have that awareness, you have good manners, no matter what fork you use. Hi friends, I'm Sanskriti Verma. And I'm Saiba Sangroya. Welcome back to our favorite show, Jazz Junior. Jazz Junior. Friends, kaise hain aap? आई होप यू आर हैप्पी और मजे में दी हैप्पी तो होंगे ही हम हर वीक अपने फ्रेंड्स के साथ जुड़ते हैं और नए नए टॉपिक पर बात करते हैं राइट साहिबा पर साहिबा क्या तुम्हें गुड मैनर्स के बारे में पता है नहीं दी मुझे तो नहीं पता फ्रेंड्स गुड मैनर्स कैन ओपन डोर्स द बेस्ट एजुकेशन कैन नॉट टीचिंग किड्स गुड मैनर्स इज अ वैल्यूएबल इन्वेस्टमेंट इन देयर फ्यूचर By nurturing a culture of empathy, respect, and consideration, you help them become compassionate, well-mannered individuals who contribute positively to society. Hai na, Saiba? Right, Dee. Dee, can I ask something? Yes, please. Dee, agar hum achhe khane ko fridge mein rakhenge, to hum achha khana kha sakte hain, hai na? Bilkul, Saiba. Par ye tum kyon pooch rahi ho? Because a healthy outside starts from inside. Yes, friends, a calm mind brings inner strength and self-confidence and that is very important for good health. हमारे फ्रेंड्स को भी समझ आ गई होगी कि हेल्थी रहना कितना इम्पोर्टेंट है ना फ्रेंड्स बिल्कुल साहिबा तो चलते हैं अपने फिटनेस वर्ल्ड में बुलाते हैं श्वेता दी आफरीन और अनविता को वेलकम श्वेता दी एंड आवर टू जूनियर फ्रेंड्स हेलो एवरीवन आई Shweta Srivastav, your fitness instructor, welcome you again to this fitness world. You might have this thought that you're not there yet. But remember, you're one step closer than yesterday. So keeping this positivity in mind, let's begin our session with big smile and full josh. For warm-up, we will be doing jumping on the spot. Today, our focus is arms and shoulder. पहली एक्सरसाइज जो आज हम करेंगे वो होगी हैमस्ट्रिंग कर्ल्स विद आर्म्स पुलिंग डाउन दिस इज अ वेरी गुड एक्सरसाइज फॉर योर शोल्डर ब्लेड एंड इट स्ट्रेंथन्स योर बैक ऑल्सो Second exercise which we will do today is knee ups by pushing your hands up. This is very good for your triceps and biceps. Third exercise which we will do is knees again going up. But your hands are going behind your head. This is a very good exercise for your triceps. Fourth exercise which we will do today is step touch side to side. With pushing your hands up.
This is a very good exercise for your shoulder. Cool down and get our heart rate down. I suggest you all to please do these exercises in a set of three so that you can get the best results. Thank you so much for staying with us. See you next week with same energy, big smile and same Josh. Till then, bye-bye. आज श्वेता दी ने हमारे शोल्डर्स और हमारे आर्म्स पर कैसे फोकस किया जाता है वो सिखाया। बिल्कुल साहिबा। फ्रेंड्स, टू एंजॉय द ग्लो ऑफ गुड हेल्थ यू मस्ट एक्सरसाइज, है ना फ्रेंड्स? Thank you so much, Shweta Di, Afreen aur Anvita. Thank you so much, Shweta Di, and our two junior friends. Etiquette is a ceremonial code of polite life. तो आज इसी टॉपिक पे बात करने हम अपने एक्सपर्ट्स को बुला रहे हैं. So let's welcome Mr. Shyam Sundar Pathak. He is a writer, poet, motivational speaker, and the Assistant Commissioner, State Tax, UP. Let's welcome Shyam sir to our show. Welcome sir. Welcome sir. Please have a seat. Let's also welcome Reverend Father Sebastian Kolithinam. He is a counselor of St. Joseph's School, Noida. He is a founding principal, Jesus and Mary Convent School, Noida, and St. Michael's School, Mathura. He is the counselor of KNEUS and the coordinator, Lawyers Forum, UP. Let's welcome sir to our show. question for you. How do children handle disagreements with their classmates or friends politely? सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि हम हमारे जो साथी हैं आपको उन्हीं के साथ क्लास में पढ़ना है और जब आप ये जानते हो कि आपको उन्हीं के साथ पढ़ना है, उन्हीं के साथ आगे बढ़ना है, उन्हीं के साथ सीखना है, तो आपको कहीं ना कहीं ये चीज़ सीखनी पड़ती है कि आपको अपने जो सेंटिमेंट्स हैं उनको कंट्रोल करना आना चाहिए, क्योंकि जो शॉर्ट स्पान ऑफ टाइम होता है जिसमें एकदम हम वॉल्केनिक टाइप से जो इरप्ट होते हैं वो चीज़ें बिगाड़ता है। तो
तो ये चीज़ बेसिकली आप लाइफ में जो पाते हो ना उसकी इनिशियली जो एक्सपेरिमेंट है वो आप क्लास में सीखते हो कि कैसे दूसरों के साथ जो है आपको इंटरेक्ट करना है और कैसे अपने इमोशंस पर काबू करना है। थैंक यू सो मच सर, आपने हमें इतना अच्छा आंसर दिया। फ्रेंड्स, आज हमारे शो में हमारे साथ जुड़े हैं सेंट जोसेफ स्कूल नोएडा के स्टूडेंट्स और वो हमारे एक्सपर्ट से कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे। मेरा क्वेश्चन पाठक सर से है, व्हाट आर मैनर्स एंड एटिकेट्स एंड हु मेड देम? हमें ये पहले समझना पड़ेगा कि मैनर और एटिकेट है क्या। एटिकेट एक कोड ऑफ कंडक्ट है या सेट ऑफ रूल्स है जो सोसाइटल में पाए जाते हैं, जिसके द्वारा आप एक अच्छा बिहेव करते हो। एक तरीके का स्ट्रक्चर है जिसके अंतर्गत एक अच्छा बिहेव किया जाता है, जबकि मैनर जो है वो रिफ्लेक्शन है आपके एटीट्यूड का, और इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो आपको सक्सेसफुल बनाता है। एक बहुत फेमस राइटर हुए हैं डेल कार्नेगी, वो अपनी बुक में लिखते हैं, उन्होंने एक बुक लिखी हाउ टू इन्फ्लुएंस पीपल, उसमें वो लिखते हैं कि आप जो सक्सेस पाते हो उसमें 85% रोल जो है वो आपके मैनर और एटिकेट का होता है, आपके बिहेवियर का होता है, और केवल 15% आपके नॉलेज पार्ट का होता है। और हैरानी की बात यह है कि जितने भी कॉलेजेस, स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ खुले हुए हैं वो केवल 15% जो नॉलेज वाला पार्ट है उसको जो है वो प्रोवाइड करते हैं। हमको ये सीखना पड़ेगा कि लाइफ में हम जो भी सक्सेस पाते हैं उसमें बहुत बड़ा मेजर रोल हमारे मैनर और एटिकेट्स का होता है, इसलिए सबसे ज़्यादा फोकस हमको मैनर और एटिकेट पर, अपने बिहेवियर पर करना चाहिए। और रही बात इसकी कि इसको बनाया किसने, तो ऑब्वियसली बात है कि इसको हमारे ही समाज ने, हमारी सोसाइटी ने बनाया ताकि एक नॉर्म्स बनाया जा सके जिसमें ये तय हो सके कि ये व्यक्ति अच्छा है, इसका बिहेवियर अच्छा है या इसका बिहेवियर खराब है। फ्रेंड्स, आप अपना अगला क्वेश्चन पूछ सकते हैं। माय क्वेश्चन इज टू फादर। फादर, माय क्वेश्चन इज, व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ मैनर्स इन अ स्टूडेंट्स लाइफ एंड व्हाट आर द एडिशनल बेनिफिट्स इट कैन लीड टू? एज अ स्टूडेंट, द मैनर्स एंड एटिकेट हैज अ इंपॉर्टेंट रोल टू प्ले इन आवर लाइफ। द वेरी स्ट्रक्चर ऑफ एजुकेशन टू ब्रिंग qualitative change in our behavior pattern, that is our manner, the manner how we need to behave in a society, how polite we need to be, how gentle we need to be, all this manner will tell us. And the society has emerged with certain rules, like schools have rules and regulations. So these are the etiquettes which will help us to have a smooth running and also to get maximum knowledge hamare jeevan mein jo kaary kaise karna hai, समाज में कैसे व्यवहार करना है, एक अच्छे मातृका जैसे मॉडल कैसे मैं बन सकते हैं, तो मेरे व्यवहार से मैं कितना जेंटल हो सकते हैं, कितना पोलाइट हो सकते हैं, वो हमें दूसरों से बदल चेंज कर सकते हैं। तो हम बोल सकते हैं वी आर ए ट्रांसफॉर्म्ड ए ट्रेंड ए पर्सन, ए पर्सनैलिटी, व्हाट इज़ कॉल्ड पर्सनैलिटी, हमारे बिहेवियर, हम कैसे व्यवहार करते हैं समाज में, कैसे लोगों से बातें करते हैं, किस प्रकार हम अपने जेस्चर्स से, अपने बिहेवियर, अपने आदत से, अपने चलने फिरना है, ये सब हमारा मैनर्स बोलते हैं। उस मैनर्स से हमारा एक पूरा एक पर्सनालिटी कैरेक्टर फॉर्मेशन हो जाता है। स्कूल इज ए प्लेस, व्यक्ति का पूरा फॉर्मेशन होता है। जब हम एक परफेक्ट मॉडल हो जाते हैं तो लोग हमें अप्रिशिएट करेंगे, हमें देख के लोग ऐसा अनुकरण करना शुरू करते हैं। इसलिए विद्यार्थी के जीवन में ये सबसे जरूरी है, जब वही आपका शिष्या है। थैंक यू फादर। Can I have the next question, please? Sir, what are your thoughts about public affection? देखिए, public affection को आपको ये समझना पड़ेगा कि public affection के समय आप अपने manner को control करके रखें। Actually, आप जो करते हो वो सारी दुनिया देख रही है, और ख़ास तौर से तब जब आप कामयाब हो जाते हो, आप एक सफल व्यक्ति बन जाते हो, तब तो आप एक रोल मॉडल हो जाते हो। आप जो करते हो उसको हज़ार आँखें देख रही हैं। तो पब्लिक अफेक्शन के केस में आपको अपने मैनर्स को, अपने टिकट्स को बहुत ज़्यादा सावधानी से देखना होता है, क्योंकि आप जो करते हो उसको लोग फॉलो करते हैं। इसलिए आप कभी भी, जब आप कामयाब हो जाएं, तो ये कभी ना सोचें कि आप एक इंडिविजुअल पर्सन हैं। आप एक इंस्टीट्यूट को, आप एक ऑर्गेनाइजेशन को शो करते हैं, और आपके आधार पर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में एक छवि गढ़ी जाती है। इसलिए पब्लिक अफेक्शन के केस में आपको अपने मैनर, अपने टिकट्स पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है, क्योंकि आप, मैं फिर कह रहा हूँ, आप बहुतों के रोल मॉडल हैं। Absolutely, sir. Thank you, sir. Can I please have the next question? मेरा सवाल फादर से है। फादर, what is the significance of good manners and etiquettes in our day-to-day life? What role does they play in our daily life? Daily life, it has sort of an important role to play. From the very beginning, the family itself, how you treat your parents,
For example, just going to the school, how you greet them, how you start from your day, and when you come to the school, how you deal with your students, teachers, everything reflects, no? How much you are improved in your life, how well-mannered, well-disciplined, well-qualified person you are. So everybody is watching. So when you very gently you behave with your companions, they will feel so comfortable. If I can be very gently and very arrogant and very rude and very aggressive way also I can behave. So this will make our personality, no? Daily we start improving and our animosities will reduce and you become more and more polished and a gentle person and everybody wants to see. Sir, I would like to ask you, what role do manners and etiquettes play to maintain law and order? Etiquette और जो manner हैं, यदि वो सही हैं, तो law and order तो अपने आप बन जाएगा. Basically जैसे कि father ने कहा, आप जापान जाइए या अमेरिका जाइए, वो लोग क्या करते हैं कि कभी जैसे वो जंगल भी जाएंगे पार्टी मनाने भी, enjoy करने भी, तो वो वहाँ से ना जो भी wastage है, वो अपनी पॉलिथीन में लेकर आएंगे, अपने बैग में लेकर आएंगे और घर पर जाकर वो फेंकेंगे. वो जंगल को गंदा नहीं करते. तो बेसिकली आप यदि आपके मैनर और एटिकेट इस ढंग के हैं कि आप जानते हैं कि आप जो कर रहे हो उसका इफ़ेक्ट औरों पर, आपके एनवायरनमेंट पर, आपके देश पर, समाज पर पड़ता है, तो आप कोई ऐसा काम नहीं करोगे जिससे समाज को, देश को, आपकी आपके एनवायरनमेंट को कोई नुकसान हो. तो मुझे लगता है कि सबसे ज़रूरी चीज़ जो हमें सीखनी है वो एटिकेट और मैनर, और यदि ये किसी व्यक्ति के अंदर आ गए तो लॉ एंड ऑर्डर तो अपने आप मेंटेन हो जाएगा. फ्रेंड्स, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ. आपका सामना किसी स्ट्रेंजर से हुआ तो आपका बिहेवियर कैसा होना चाहिए? अकॉर्डिंग टू मी, अगर आप किसी अज्ञात व्यक्ति से मिलते हैं तो फिर आपका व्यवहार अच्छा होना चाहिए, क्योंकि जब आप किसी नए व्यक्ति से मिलते हैं तो फिर ऐसा माना जाता है कि कुछ सेकंड वो व्यक्ति आपके बारे में सोचता है. तो बेसिकली आपको अपने बेस्ट बिहेवियर पे होना चाहिए. यू शुड शो योर बेस्ट मैनर्स एंड एटिकेट्स, बिकॉज क्योंकि जो आप अपना फर्स्ट इम्प्रेशन उस व्यक्ति को दिखाते हैं वो उस व्यक्ति को याद रहता है हमेशा. तो अकॉर्डिंग टू मी, यू शुड बी एट योर बेस्ट बिहेवियर. तो फ्रेंड्स, एक और क्वेश्चन. आपसी मतभेद के कारण आप अपने फ्रेंड से रूठ गए हो, आपको क्या करना चाहिए? अगर आप अपने दोस्त से रूठ जाते हैं तो कुछ देर के लिए उसका गुस्सा शांत होने दे, और फिर जब वो अच्छे मूड में होता है तो उससे गले मिलके उससे माफ़ी मांग लीजिए और कहिए कि मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दो, और देखिए कि कैसे झटपट उसका गुस्सा शांत हो जाता है और वह वापस अपना आपका दोस्त बन जाता है. बिल्कुल ठीक कहा आपने वैष्णवी. फ्रेंड्स, डोंट लेट एंगर डिस्ट्रॉय योर रिलेशनशिप्स. थैंक यू सो मच फ्रेंड्स, आपने इतने अच्छे आंसर्स दिए. तो स्टूडेंट्स, मेरा क्वेश्चन आपसे है कि अगर आपका दोस्त खेलने में बदतमीजी कर रहा है तो आप उस स्थिति में क्या कर सकते हैं? अगर हमारा दोस्त हमसे बदतमीजी करता है तो हमें पहले कुछ देर शांत रहना चाहिए. उसे जो कर रहा है उसको करके करने दीजिए. आपको गुस्सा भले ही आएगा लेकिन आप उस समय रिएक्ट मत करिए. बाद में उसको समझाइए उसकी क्या गलती है, उसके बाद वो समझ जाएगा और फिर वो ऐसी गलती नहीं दोहराएगा. थैंक यू सो मच फॉर द वंडरफुल आंसर सत्यम. फ्रेंड्स, आप हमारे एक्सपर्ट से अपना अगला क्वेश्चन पूछ सकते हैं. व्हाई आर मैनर्स डाइंग एंड व्हाई बीइंग रूड एंड मीन इज अप्रिशिएटेड एंड लाइक्ड बाय पीपल इन अ सोसाइटी, व्हाई इज इट बिकमिंग अ ट्रेंड नाउअडेज? एक बार क्या हुआ कि एक जनरली हमारे घरों में बागवानी करते हैं, तो एक पिता थे, उनके पास एक अच्छा खासा बागवानी थी. तो उनको 7-8 दिन के लिए बाहर जाना था, तो उन्होंने अपने 4 साल के बेटे को बुलाया और बेटे से कहा कि बेटा मैं ना 7-8 दिन के लिए बाहर जा रहा हूँ, आप इसमें पानी लगाते रहना. तो बेटा बोला कि पापा प्रॉमिस, मैं पानी लगाता रहूँगा. उसके बाद क्या हुआ कि जब वो 7-8 दिन में लौट के आए तो देखा सारे पेड़ जो हैं वो सूख चुके हैं. तो पापा ने उसको बुलाया और बेटे से पूछा, बेटा एक बात बताओ, क्या आपने पानी नहीं लगाया था क्या? तो बेटे ने कहा, पापा मैंने तो प्रॉपर पानी लगाया था. तो चूँकि पापा अनुभवी थे, वो समझ गए इसका मतलब कि इसने पानी गलत तरीके से लगाया. तो उसने फादर ने पूछा कि आपने पानी कैसे लगाया? तो उसने बताया कि मैंने पत्तियों पर और फूलों पर पानी लगाया. तो पापा ने कहा कि बेटा यही आपने गलती कर दी, आपको जो पानी लगाना था ना वो जड़ों में लगाना था, ना कि फूलों पर पत्तियों पर. बेसिकली गलती क्या हो रही है? गलती सिर्फ ये हो रही है कि इनिशियल लेवल पर हम बच्चों को छूट दे देते हैं कि वो कुछ भी करें. वो एक टॉफ़ी मांगते हैं, हम 4 ला कर देते हैं. हम उनकी छोटी छोटी
मतलब जो जिससे वो खुश हो जाते हैं उसको पूर्ति करते हैं, वो एक चीज़ मांगते हैं हम चार ला कर देते हैं, हम ही उनको फिर धीरे धीरे करके जिद्दी बनाते हैं, बिगाड़ते हैं। वो कोई भी ऐसे काम करता है तो हम खुश होते हैं कि देखो वो कितनी अच्छी वो कर रहा है, एक्टिंग कर रहा है, धीरे धीरे करके वही उसका स्वभाव बन जाता है। तो मैं इस बात को दोहराना चाहूँगा कि हमको इनिशियल लेवल पर ही, बिल्कुल रूट लेवल पर हमको बच्चों के एटिकेट और मैनर पर ध्यान देना पड़ेगा, और किसी भी ऐसी मैनर या एटिकेट से जिससे सामने वाले को दिक्कत हो रही है और वो बच्चा एक बैड मैनर वाले बच्चे में कन्वर्ट हो रहा है, हमको स्ट्रिक्टली उसके साथ एक बिहेव करना पड़ेगा। क्योंकि यदि किसी पत्थर को आप मूर्ति बनाना चाहते हो तो पुचकारने से मूर्ति नहीं बनेगी, बल्कि उसको खोटने से मूर्ति बनेगी। बच्चे भी उस पत्थर की तरह हैं, जिनमें से यदि आप चाहते हो कि एक बहुत सुंदर मूर्ति बने, तो हमको एज ए पेरेंट्स, एज ए टीचर, एज ए मेंटर हमको कोशिश करना होगा कि हम उनको सिखाएं कि बेटा बैड मैनर और जो बैड एटिकेट्स हैं उनसे आपको दूर रहना, और यदि वो ऐसा कोई भी बिहेव करते हैं तो हम उनको समझाएं, पहले तो समझाएं प्यार से, और यदि वो नहीं मानते तो कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर उसको पनिश करें ताकि उसको समझ आए कि यदि आज पनिश नहीं हुए तो कल को आप बहुत बड़ा पनिशमेंट झेलेंगे। Rightly said, sir. Father, would you like to add something to it? Yes, I also start with a beautiful story. Once a sadhu asked the students, you take some potatoes and usme likho aap kitne logon se gussa mein hai, kitne logon se aapko problems hai, unka sab naam likh ke ek ek panni mein usko leke aana. Kuch bachchon ke paas ek aur do potatoes tha, kuch logon ke paas 5 10 15 20 bhi hai, to ye sab leke aaya. To uske baad unhone bola ye aapko 3 din ke liye ye hamesha aapke saath leke ghoomna hai. तो बच्चे से ये बहुत परेशान हो गया, किसी को बहुत बड़ा भारी वाला बैग है, किसी के पास 15 है, 20 है, किसी के पास 2-3 है। फिर कुछ समय के बाद आलू सड़ना शुरू किया, उसका भी बदबू आ गया। संत ने बोला तो उसको 3-4 दिन ले कर घूमना भी है। तो बाद में वो अब 3 दिन के बाद वो तो मच्छर डिफिकल्टी वो ले कर आया, तो कैसे रहा पूछा, ये बहुत बुरा बात है, हमें ऐसा करना नहीं चाहते थे। तो बोला वो जितना लोगों के ऊपर गुस्सा आपके मन में है, आपके जीवन में है, आपके व्यवहार में है, आप उसको ले कर ही घूम रहे, जैसे जो आलू का बैग लेके आप घूम रहा था उसी प्रकार आप उसी दूसरों के प्रति जो नफरत लेके घूम रहा था आपके लिए बहुत तकलीफ थी आपको, तो पूरे जीवन में हमारे आगे के जीवन में भी हमें बहुत तकलीफ देते हैं। तो इसलिए ये सब अब जब हम छोड़ेंगे, ये सब हम निकालेंगे, तो हमारा जीवन थोड़ा सा सुंदर हो जाता है, सरल हो जाता है। इसकी शुरुआत हमें घर से शुरू होना है, आध्यात्मिकता से, अच्छे आदत से, स्पिरिचुअलिटी से, उसी से हम इसी प्रकार की जो दूसरों के प्रति हमारे मन में देशभाव रखना, ये रहना रखना, ये सब हटाना शुरू करें, हम धीरे धीरे एक अच्छे पौधे के जैसे इन्होंने कहा हमारा रूट सही हो जाएंगे। वो हमारा रूट से हमारा विश्वास, हमारे संस्कृति, हमें किस प्रकार के व्यवहार करना है, ये हम रूट्स हमारा बनाना शुरू हो जाते हैं। धीरे धीरे हम एक अच्छे पेड़ के रूप में बढ़ते जाते हैं। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू फादर फॉर द अमेजिंग आंसर। फ्रेंड्स, etiquette is all about showing respect, kindness and consideration for others. With good manners, children can create a positive, healthy, harmonious school environment. Thank you so much, Father. Thank you, sir, for coming to our show. आपने हमें और हमारे viewers को इतनी अच्छी information दी, इतनी important बातें बताई. So thank you very much. Thank you. एक छोटी सी शेर के साथ अपनी बात को समाप्त करूंगा। खुशगवार महक सुर्ख रंगत पंखड़ियों की नजाकत, जब सारी चीज मिलती है तब भला बनता है। थैंक यू, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच सर एंड फादर, थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स फॉर कमिंग टू आवर शो। आपने हमारे एक्सपर्ट से इतने अच्छे क्वेश्चंस पूछे, इतना एंथुसियाज्म दिखाया, थैंक यू सो मच। अरे आलिया, आज हम क्या करने वाले हैं? साहिबा, आज हम अपना शो एनवायरमेंट के ऊपर शुरू करेंगे। यस आलिया, और हम सबको ब्रशेस भी डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल, यानी सभी रिसोर्स का कम उपयोग, दोबारा किसी और तरीके से यूज करें। तो आइए अपनी प्यारी और सुंदर धरती को सुरक्षित बनाए। हाँ, इस काम में हमारी मदद प्रकृति कर सकती है। प्रकृति कौन? पर्यावरण मंत्रालय ने सिंगल यूज प्लास्टिक को खत्म करने और रिसाइकल वेस्ट मैनेजमेंट के लिए ग्रीन मास्क और प्रकृति लॉन्च किया है। तो क्या पीकू को भी बुला लें? अरे हाँ, पीकू को भी बुला लेते हैं। पीकू, पीकू,
अरे तुम हो कहाँ? तुम दोनों क्या बात कर रहे हो? अरे हाँ, अभी हम तुम्हारी और प्रकृति की बात कर रहे थे। अच्छा आलिया, आओ बच्चों सुनाती हूँ मैं तुमको एक बात पुरानी, प्लास्टिक बोतल छोड़ने से कैसे बच सकता है पानी। पीने के पानी के लिए क्या करेंगे, क्या घर से लेके चले? अरे भाग्यवान, तुम भी ना, जहाँ जा रहे हैं वहीं से पानी की बोतल खरीद लेंगे, और क्या। नहीं पापा, हमारी मैडम ने कहा है प्लास्टिक की बोतल जो एक बार इस्तेमाल करके फेंक देते हैं वो हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ही हानिकारक है। दीदी, प्लास्टिक की बोतल को फेंकने से क्या नुकसान होता है? प्लास्टिक का कोई भी सामान जो हम फेंक देते हैं वो प्राकृतिक तरीके से सड़ता नहीं है और रद्दी का ढेर बनकर सालों साल रह जाता है। और बताती हूँ, बोतल के लिए प्लास्टिक पेट्रोलियम यानी खनिज तेल से बनाया जाता है जो कि रिन्यूएबल रिसोर्स नहीं है और यह कभी समाप्त नहीं होगा। ठीक है ठीक है, हम पीने का पानी घर से ही भर कर ले जाएंगे। रुकिए रुकिए, आप कितना कचरा फैला कर जा रहे हैं। देखो ना, ऐसे लोगों को सिविक सेंस नहीं है, इतनी सुंदर जगह पर कूड़ा फैला कर चले जाते हैं और दूसरों का मजाक खराब करते हैं। जरा देखो तो सही, अपनी कार में आए हैं और घर से पानी क्यों नहीं ले आए, अजीब बात है ना। हाँ, मेरी मैडम ने कहा है कि हमें पानी की प्लास्टिक वाली बोतल तभी इस्तेमाल करना चाहिए जब पीने के पानी के लिए और कोई ऑप्शन ना हो। ठीक कहा तुमने, फेंका हुआ प्लास्टिक सड़नशील यानी बायोडिग्रेडेबल नहीं है। ठीक कहा तुमने, प्लास्टिक की पतली थैलियाँ हवा के साथ तालाब और नदियों में जाकर गिरती हैं। देखो, पानी में रहने वाले जीव जंतु प्लास्टिक से कितने परेशान हैं। अरे मैम, आप यहाँ? लेट्स गो फ्रेंड्स। अरे मैम, तो हमें यहीं मिल गई। मैम, वाटर फुटप्रिंट किसे कहते हैं? तो अच्छे से समझो, किसी भी वस्तु या सर्विस के वाटर फुटप्रिंट से ये पता लगता है कि उस वस्तु या सर्विस को लोगों तक पहुँचाने में कितना साफ पानी खर्च हुआ है। हम जानते हैं कि पानी की बोतलें जिस पेट प्लास्टिक से बनती है उसको बनाने में कई गुना पानी बर्बाद होता है। अरे प्रकृति, मेरी दोस्त, क्या चल रहा है? कैसी हो पीकू? आज मैं और मैम तुम्हारी तरह इन सभी बच्चों को वाटर फुटप्रिंट के बारे में जानकारी दे रहे हैं। क्या तुम्हें पता है, एक सिंगल यूज यानी एक बार प्रयोग करके जिसे फेंक दिया जाता है, ऐसे प्लास्टिक की बोतल बनाने में 5.3 लीटर पानी का उपयोग होता है। सच? सुनो बच्चों, हमारे पास एक प्रोजेक्ट है, हम ज्यादा से ज्यादा लोगों में पानी बचाने के तरीकों और पर्यावरण संरक्षण के तरीकों पर जानकारी फैलाना चाहते हैं। क्या तुम हमारा साथ दोगे? बहुत मजा आएगा। हाँ हाँ, मजा आएगा, जरूर करेंगे। हाँ हाँ, चलो। हमारा प्रोजेक्ट है एक स्लाइड शो बनाना जिसमें हम प्लास्टिक बोतल के वाटर फुटप्रिंट के बारे में सबको जानकारी देंगे। फिर हम अपने अपने स्कूलों में ये स्लाइड शो दिखाएंगे और स्टूडेंट से बातचीत करेंगे। हम पोस्टर और प्ले कार्ड भी बनाएंगे। फ्रेंड्स, क्या तुम लोगों को पता है कि एक सिंगल यूज प्लास्टिक बोतल बनाने के लिए 5.3 लीटर पानी का उपयोग किया जाता है? इतने पानी से तो हम बाथटब भरकर नहा सकते हैं। हमें इस वाटर फुटप्रिंट को घटाने के उपाय निकालने होंगे। जैसे प्रकृति ने समझाया, एक प्लास्टिक बोतल को बनाने में ढेर सारा पानी का उपयोग होता है, तो फ्रेंड्स, इस वाटर फुटप्रिंट को घटाने के लिए क्या कर सकते हैं? कोई भी जानकारी ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए सबसे अच्छे माध्यम होते हैं। जहां तक हो सकता है प्लास्टिक बोतल में पानी का प्रयोग ना करके बच्चे हमारी मदद कर सकते हैं। साथ ही साथ इस मैसेज को वे अपनी फैमिली और कम्युनिटी में भी फैला सकते हैं। जब पानी की प्लास्टिक बोतल का कम यूज होगा तब उनका प्रोडक्शन भी कम हो जाएगा, यानी कि कम बोतल बनाए जाएंगे। जल बिना कल नहीं, जल नहीं तो कल नहीं।
थैंक यू सो मच पीकू, आपने हमको अपने एनवायरनमेंट को कैसे सेफ रखते हैं वो सिखाया। थैंक यू सो मच पीकू, आप हमें और हमारे फ्रेंड्स को एवरी वीक इतनी अच्छी स्टोरी सुनाते हो और हमें इतना इंस्पायर भी करते हो, वाटर सेविंग के बारे में बताते हो। थैंक यू सो मच पीकू। साहिबा, तो आज का ईमेल ले ले। हाँ जी दी। तो ये ईमेल आया है अनिल संग्रोया जी की तरफ से और वो कहते हैं जस्ट जूनियर इतना प्यारा शो है जो बच्चों को इंस्पायर करता है, उन्हें एजुकेशनल बातें बताता है, उन्हें मोटिवेट करता है, गुड हेल्थ के बारे में बताता है और पीकू भी हमें बहुत क्यूट लगता है। थैंक यू सो मच अनिल सर, आपने हमें इतना प्यारा ईमेल भेजा। थैंक यू सो मच। फ्रेंड्स, नाउ इट्स टाइम टू टेक योर लीव। वी विल मीट यू ऑन द सेम डे सेम टाइम नेक्स्ट वीक ओनली ऑन योर फेवरेट शो जस जूनियर। और आप हमें अपने फीडबैक भेज सकते हैं लॉग इन करके ddjustjunior@gmail.com पर, और हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करना मत भूलना। टिल देन स्टे सेफ एंड आउट ऑफ ट्रबल माय फ्रेंड्स, बाय। Take it.